ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଆଲୋଚନାକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ସ୍ୱାଗତିକା। ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ଅଭାବରେ ଆଉଟ୍ ପାଉଟ୍ ଏବେ ଅନେକ ରାଜ୍ୟ ବେଡ୍ ସଂଖ୍ୟାଠାରୁ ବଳି ପଡ଼ୁଛି ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା। ଯଦି ବେଡ୍ ମିଳୁଛି ତେବେ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ମିଳୁନି, ଆଉ ଯଦି ଅକ୍ସିଜେନ୍ ମିଳୁଛି ତେବେ ବେଡ୍ ମିଳୁନି। ଏପରି ସ୍ଥିତିରେ ଏବେ ଦେଶବ୍ୟାପୀ ଆତଙ୍କ ସୃଷ୍ଟି କରିଛି। ଅନେକ ଆକ୍ରାନ୍ତ ଏବେ ଘରେ ରହି ଚିକିତ୍ସିତ ହେଉଛନ୍ତି ଏବଂ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ସଂଯୋଗରେ ମଧ୍ୟ ରହୁଛନ୍ତି। ତେବେ ଘରେ ରହିବା ସମୟରେ ଆପଣ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କ ସମ୍ପର୍କୀୟ ନିଶ୍ୱାସ ନେବାରେ ଯଦି ଅସୁବିଧା ଅନୁଭବ କରନ୍ତି ତେବେ କ'ଣ କରିବେ, କିପରି କରିବେ, ସମାଧାନ କ'ଣ ରହିଛି, ଏହାର ଦେଶୀ ଉପଚାର, ଏହାକୁ ରହିଛି ଆମର ଆଲୋଚନା। ଘରେ ଯଦି ଆପଣ ଦେଖିବେ କି ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ନେବାରେ କଷ୍ଟ ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି ତେବେ ଆପଣ କ'ଣ କରିପାରିବେ ଏବଂ ଘରେ ଆପଣ କିଭଳି ଭାବରେ ଦେଶୀ ଉପଚାର କରିପାରିବେ, ତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି କି ସମସ୍ତେ ଜାଣି ରଖିବା ନିହାତି ଦରକାର। କାହିଁକିନା ସାରା ଦେଶରେ ଗୋଟେ ପଟେ ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ସମସ୍ୟା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି ଏବଂ ଅନ୍ୟପଟେ ଯଦି ଆପଣ ଘରେ ରହୁଛନ୍ତି, ଆଇସୋଲେସନ୍ ରହୁଛନ୍ତି, ଆପଣ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ନେବାରେ କଷ୍ଟ ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି, ଅସୁବିଧା ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି, ତେବେ ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆପଣ କ'ଣ କରିପାରିବେ, ଏହାର ଦେଶୀ ଉପଚାର ନିହାତି ଭାବରେ ଆପଣ ଜାଣି ରଖିବା ଦରକାର। ଘରେ ରହି ଶ୍ୱାସକ୍ରିୟାରେ ଅସୁବିଧା ହେଉଥିଲେ ପ୍ରୋନିଂ କରନ୍ତୁ। ପ୍ରୋନିଂ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କହିବାକୁ ଚାହିଁବୁ, ପ୍ରୋନିଂର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ମେଡିକାଲ ଟର୍ମ, ଡାକ୍ତରୀ ଭାଷାରେ ଏହାକୁ ପ୍ରୋନିଂ କୁହାଯାଏ। ପିଠିରୁ ପେଟ ଯାଏ ଶରୀରରେ ମୁକ୍ତ ଚଳନକୁ ଆମେ ପ୍ରୋନିଂ କୁହାଯାଏ। ମୁହଁ ମାଡ଼ି ତଳେ ଶୋଇବା ଦ୍ୱାରା ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସରେ ଉନ୍ନତି ଆସିବ। 2 ଘଣ୍ଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣ ଯଦି ପ୍ରୋନିଂ କରୁଛନ୍ତି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସୁଫଳ ମିଳିବ, ଶରୀରକୁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ମିଳିପାରିବ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଜଣଙ୍କର ଯେଉଁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଜନିତ ଯେଉଁ ସମସ୍ୟା ଦେଖାଦେଉଛି ତାହା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଦୂର ହୋଇପାରିବ। ତେବେ ଅଧଘଣ୍ଟାରୁ କମ୍ ଫଳପ୍ରଦ ନୁହେଁ, ସର୍ବାଧିକ 16 ଘଣ୍ଟା କରିହେବ। ଯେକୌଣସି ବ୍ୟକ୍ତି ଚାହିଁଲେ ଏହି ପ୍ରୋନିଂ ପ୍ରକ୍ରିୟା କରିପାରିବେ। ମେଡିକାଲ ଟର୍ମରେ ଏହାକୁ ପ୍ରୋନିଂ କୁହାଯାଏ। ତ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସେହି ଚିତ୍ର ଦେଖାଉଛୁ ଯେଭଳି ଭାବରେ ପ୍ରୋନିଂ କିଭଳି କରାଯାଏ, ତା ସହିତ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ସମସ୍ୟା, ଘରେ ରହି ଆପଣ କିଭଳି ଭାବରେ ଉପଚାର କରିପାରିବେ, ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ପୂର୍ବତନ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶିକା ଅଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ସେବା ମହାପାତ୍ର। ସେବା ମ୍ୟାଡାମ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁ ଆଲୋଚନାକୁ। ଗୋଟେପଟେ ଦେଖିବା କି ସାରା ଦେଶରେ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ସମସ୍ୟା ଏବଂ ଅନ୍ୟପଟେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେଉଁମାନେ ଘରେ ରହୁଛନ୍ତି, ଶ୍ୱାସକ୍ରିୟା ଜନିତ ସମସ୍ୟାର ସାମ୍ନା କରୁଛନ୍ତି, ଅସୁବିଧା ଭୋଗୁଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ କ୍ଷେତ୍ରରେ କ'ଣ ନିହାତି କରିବା ଦରକାର ବୋଲି ଆପଣ କହିବେ? ହଁ, ଆପଣ ତ କହିଲେ ଗୋଟେ ସମସ୍ୟାକୁ ଆପଣ ସମାଧାନ କରିବାର ସୂତ୍ର ବି କହିଲେ। ଆମେ ଜାଣିଛୁ ଆମେ ଯଦି ଚିତ୍ ହେଇ ଶୋଇବା, ତାକୁ ମେଡ଼ିକାଲ ଟର୍ମ ଆଉ ଇଂଲିଶରେ କହନ୍ତି ସୁପାଇନ୍ ପୋଜିସନ୍। ସୁପାଇନ୍ ପୋଜିସନ୍, ମୁହଁଟା ଉପରକୁ କରିକି ଶୋଇବା। ଆମେ ଯଦି ମୁହଁଟା ତଳକୁ ମାଡ଼ିକିରି ଶୋଇବା, ତାକୁ କହନ୍ତି ପ୍ରୋନ୍ ପୋଜିସନ୍। ଏଇ ପ୍ରୋନ୍ ପୋଜିସନ୍ରୁ ଏଇ ଯେଉଁ ଶବ୍ଦଟା ପ୍ରୋନିଂ ବୋଲି ଆସିଛି। ଏଠି କ'ଣ ହେଉଛି ନା, ଆମର ଗୋଟିଏ ଅସୁବିଧା, ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି ପ୍ରୋନିଂ, ଆମେ କମ୍ ଓଜନ ବିଶିଷ୍ଟ କି ମଡ଼ରେଟ୍ ଓଜନ ବିଶିଷ୍ଟ ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତିମାନେ ଥିବେ, ମହିଳା ହୁଅନ୍ତୁ କିମ୍ବା ପୁରୁଷ ହୁଅନ୍ତୁ, ସେମାନେ ପ୍ରୋନିଂଟା ଇଜିଲି କରିପାରିବେ, ସହଜରେ କରିପାରିବେ, ପେଟ ଲେଉଟେଇକରି ସେମାନେ ଶୋଇପାରିବେ। ସାଧାରଣତଃ ଆମର ପେଟ ଲେଉଟେଇକରି ଶୋଇବାର ଗୋଟେ ଅଭ୍ୟାସ ନାହିଁ, ଆମେ ସବୁବେଳେ କଡ଼ ମାଡ଼ିକି ଶୋଇବା କିମ୍ବା ଚିତ୍ ହେଇକି ଶୋଇବା ଆମର ଅଭ୍ୟାସ ଅଛି। ତେଣୁକରି ପେଟ ମାଡ଼ିକିରି ଶୋଇବାକୁ ହେଲେ ଆମକୁ ରୀତିମତ ଭାବରେ ମନ ଭିତରେ ଦୃଢ଼ତା ରଖିକିରି ଆମେ ପେଟ ମାଡ଼ିକି ଶୋଇବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆଉ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ସେହି ସମୟରେ ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆମେ ପେଟ ମାଡ଼ି କାହିଁ ଶୁଣନ୍ତି, ପ୍ରାୟ ଖାଇସାରିକି ଲୋକମାନେ ଯାଆନ୍ତି ବିଶ୍ରାମ ନେବାକୁ। ପେଟ ଯଦି ବେଶୀ ଖାଇଦେଇଥିବେ ତାହେଲେ ପେଟ ମାଡ଼ି ଶୋଇବାଟା କଷ୍ଟ ହେବ, ସେ ଟିକେ ନାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ, ତାପରେ ପୁଣି ନାଇବ ମୁଁ ଯାଉଛି ଇତେଇକି ଶୋଇବି, ମୋର କିଏ ଏଗୁଡ଼ାକ ପାରୁଛି, ଏହା ମଧ୍ୟ କହିବେ। ଆମର ଡିଫିକଲ୍ଟିଟା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଜଣାଉଛି। ଦ୍ୱିତୀୟରେ ହେଲା ଯେ ଯେଉଁମାନେ ଟିକେ ମୋଟାପଣର ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ ଥିବେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ପେଟ ମାଡ଼ିକି ଶୋଇବାଟା କଷ୍ଟ ହେବ, କାରଣ ଫଟୋରେ ଆପଣ ଦେଖିଥିବେ ଜଣଙ୍କର ପେଟ ଉପରେ ଯଦି ଗୋଟେ ମଶା କି ମାଛି ବସିଛି, ସେ ହାତ ବଢ଼େଇକି ତାକୁ ମାରିପାରୁନାହାନ୍ତି, କାରଣ ପେଟଟା ଏତେ ବଡ଼ ହୋଇଯାଇଛି। ସେପରି ବ୍ୟକ୍ତି ତ କିପରି ଶୋଇବେ ପେଟ ମାଡ଼ିକିରି, ଏଇଟା ଗୋଟେ ମଧ୍ୟ ଅସୁବିଧା ହେଉଛି। ଆଉ ମିରାକୁଲସ୍ଲି ଏଇମାନଙ୍କ ଠାରେ ଅଧିକ ଏଇ ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ଅଭାବ ପରିଲକ୍ଷିତ ହୁଏ, କାହିଁକି ନା ଆମେ ଗୋଟେ ଜାଣିଛୁ ଗୋଟେ ସ୍ଲିପ୍ ଡିସ୍ନିଆ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, କାରଣ ଶୋଇଲା ବେଳେ ତାଙ୍କର ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ରେ ଅସୁବିଧା ହୁଏ, ତାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ସାଚୁରେସନ୍ ମଧ୍ୟ କମ୍ ଥାଏ, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟେଡ଼୍ ହେଇଥାନ୍ତି। ତାଙ୍କୁ କୁହାଯାଏ ତୁମେ ଓଜନ ଘଟାଅ, ଯେମିତି ହେଲେ 10-15 କିଲୋ ଯଦି ତୁମେ କମିଯିବ ତାହେଲେ ତୁମର ସ୍ଲିପ୍ ଆପ୍ନିଆ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସଟା ଠିକ୍ ରହିବ। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ସମସ୍ୟା ହେଉଛି କୋଭିଡ଼୍ର ଦ୍ୱିତୀୟ ଲହର, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଲୋକମାନଙ୍କର ଅକ୍ସିଜେନ୍ର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଧିକ ପରିମାଣରେ ପରିଲକ୍ଷିତ ହେଉଛି। ଏଠି ଦ୍ୱିତୀୟ ଲହରରେ ଆମେ ତ ଆଗରୁ ଜାଣିଥିଲେ ଯେ COVID-19 ଆମର ଲଙ୍ଗସ୍କୁ ମାନେ 2 ଫୁସ୍ଫୁସ୍କୁ ଆଗ ଆକ୍ରମଣ କରେ, ତା'ର ଖାଦ୍ୟ ହେଉଛି ଫୁସ୍ଫୁସ୍, ତେଣୁକରି ଆମେ ଟିକେ ସମୟ ଲାଗୁଥିଲା ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସହଜରେ ଆମେ ହାତେଇ ପାରୁଥିଲା ବା ଚିକିତ୍ସା କରିପାରୁଥିଲେ।
किंतु द्वितीय लहर संक्रमण एत जल्दी हो जाऊँगी आते संक्रमित होते व्यक्ति संक्रमित करुच्ची आउ सांगे सांगे जाई करी फुसफुस रे जाई करी मैडम से कथा काहे कि अनेक लोकों को मध्य पटे द्वंद रही छी ऑक्सीजन नो केमती होम केयर करी परिबे काहे कि अनेक लोक भाबु छंती जदी से नीचे निश्वास प्रश्वास ने पर असुविधा अनुभव करू छंती आमे मते दर्शक मान को इठी कहि रखबा को चाहू छु जदी आपण एफली समस्या सामना करू छंती आपण ब्रीदिंग प्रॉब्लम रो सामना करू छंती निश्वास प्रश्वास ने पर सामना करू छंती तेबे आपण हमको कॉल करंतु आमस्त सेवा मैडम अछंती किभली भाबरे समाधान करा जाई परिबो देसी उपचार कोन रहइबो जहां भी किछि प्रश्न रही छी टीवी स्क्रीन ने आपण को नंबर देख सही नंबर को कॉल करंतु जहां आपण कर प्रश्न रहि जणांतु मैडम आपण पाको आसेबा चाहबी गुरुत्वपूर्ण कथा कहले कि ए जो मेडिकल टर्म रे पिठी रु पेट जाय शरीर रो मुक्त चलन को मेडिकल टर्म रे प्रोनिंग कहा जाय तो जानबा को चाहबी आ लोक मानक मधे को प्रोनिंग को नेके को द्वंद जे कोनो से व्यक्ति चाहले से कोन प्रोनिंग करि परिबो कि ए समस्त करि परिबे मु जो जो घटना गुडी कहली यदि अति मोटा हेथिबे ताकर पेट बड़ थिबो कि गर्भवती माँ मैंने तर जो बैचान्स यही कोविड द्वितीय लहर में संक्रमण है से मैंने करवाटा कष्ट किंतु अन्य पक्ष जो मैंने मध्य साइज्र थे कि पतला थे साधारण ओजन विशिष्ट थे तेल प्रोनिंगटा कष्ट किंतु ता व्यतीत आमर जदि कष्ट आम बसिकश्वास प्रश्वास सीधा नहीं पार आमर गोटे अच्छी जो सका आम ओलम विलम करे निश्वास जोर से नौचे आड़ुचे निश्वास नौचे आड़ुचे कले कि परिमाण में आमर अक्सीजेन साचुरेसनटा बढ़ असुविधा हेनी कितु सेतक आमर सामर्थ्य ना कि मन ना कि आम से समय दे पारुन खाली आम खाई आम द्वितीय कथा कौच जो मानकर प्रोन पोजिशनटा कष्ट से मूदेश देवी जे यही जो प्रोन पोजिशन रहीकि निश्वास प्रश्वास नवा पूर्व से मैंने खाबे जदि खाइबे कम खाइबे अधा पेट खाइबे फल पेट भितर जो ओजनटा से कि असुविधा करें अकिलेश से प्रोन पोजिशन निश्वास प्रश्वासटा नहीं पारे आधे अक्सीजेन तर संरक्षित होपरब कि असुविधा हेनी आमर बेसी खाई गुड़े पा पीद एगुटा गोटे अभ्यासगत रोचे आपको आम बंद कर कमे पड़ कम खाइबा आम अल्प अल्प कि बहुत थर खाई कि एका सांगे रे बहुत खाइक आम प्रोनिंग करवा मैडम जो मैंने कोरोना संक्रमित जानक चाहिए कि सेवा मैडम आपण जो मैंने कोरोना संक्रमित से क्षेत्र में प्रोनिंग केते बेस उपयोगी बोली आप कहे ना जो मैंने संक्रमित प्रोनिंग करने को बाध्य उपयोगी शहे शहे प्रतिशत कहीं मत जदि कोरोना निश्चय बचा चेष्टा करी आरोन प्रथम आम कोरोना पॉजिटिव नेगेटिव जानवा आगे आम पल्स ऑक्सीमीटर आम ऑक्सीजन केते रोचे सैचुरेशन आम देखी दौचु ये जी पंचानबे चौरानबे रहीगला आम चलला बेलू धईसई होगलु कि पांच पांच उठिला बेलू जब धईसई होगलु ताल आमर मन सन्देह हो जे आमको आउ कोरोना है कि ऑक्सीजन कमीगला कि जदि यहीटा है आमको तो कहुई घरे आम परीक्षा करूँ आदि आमर पॉजिटिव है तेल आम घरे रहीबू आमर हूँ घर हूँ क्वारंटाइन मेजरटा घरे नबू तेणुक जोटा होम क्वारंटाइन आम रहा तेल आमको केतगे पद्धति केमी आपने या पड़ो से गोटे हूँ प्रोनिंग प्रोनिंगटा जदि आम करवा आमर ऑक्सीजन सैचुरेशनटा बढ़ यहाँ समस्ते जान लें आपण मानकर मीडिया मध्यम प्रचार प्रसार हो सारा केते गुड़े पाने प्राक्टिस करते वॉलंटियर्स मैंने घरे घरे बुझौं मुझे देख ली यंग झील मैंने घरे बापा को बुझौं केमी प्रोनिंग करने को हुए यहाँ बुझा है जदि लोक मैंने यू ठीक भाव में आपणे तेल किसी परिमाण से मैंने एथरु मुक्ति पाइबे भिन्न जदि इनस्पाइट अफ प्रोनिंग जदि से ऑक्सीजन सैचुरेशन कमिला 94% रहीगला एसपीओ टू ताल से सांगे सांगे डाक्तरखाना जावाई प्रस्तुत होम्बुलांस टकई जावाक निश्चय पड़ो तेणुक आम सब देखा जे 94 भितर आम जमी रहा आ 94 तल को खसवानी आमर ऑक्सीजन सैचुरेशन टाक से ही लिमिट रखा पड़ो कि ट्रोनिंग हूँ गोटे कथा जदि तुम पाखे यप अच्छी ऑक्सीजन सैचुरेशन मप अच्छी तुम इजिली प्रोनिंग करा बढ़े पार द्वितीय कथा जदि बाप ना ये संभव नुह प्रत्येक घरे आम एथर गोटे पल्स ऑक्सीमीटर रखा आकु बारंबार दरकार समय मापुवा जो मानकर मापकाठी होश्वास प्रश्वास जदि पहाच चार चार चारिपा उठीगले
तल उपर हो चार पांच थर करगले अणनिश्वासी लगे जो अणनिश्वासी से आगू के उपलब्धि करें एथर से जानवे कि गोटे असुविधा हाँ जाने सांगे सांगे आंटीजेन टेस्ट कले आंटीजेन स्ट्रंगली पॉजिटिव आसो यही देखा कथा लोक मानक केत छोट छोट टिप्स आम दवा जे कौन है जानवे कौन हाँ जा तापर परीक्षा करके जापर एवं परीक्षा में गोटे नंबर टोल फ्री नंबर दिखाई भुवनेश्वर पर दिखाई गोटे आंबुलांस फुलू से नंबरटे फोन कले आमर आंबुलांस आसिक आंटीजेन टेस्ट करमर असुविधा होती जे बहुत परिमाण में लोक मैंने संक्रमित होती जो मानू घर हस्पिटाल मान निज घर मानक क्वारंटाइन रहा रोच तेणुक घरे क्वारंटाइन रही आम के गुड़े जिनस प्रति नजर देवा पड़ो जोटा कि आम डाक्तखाना आम जो मैंने स्टाफ था नजर को आसी थाए कि घर मानक आम भारी खामखेली हो जाऊ आम साधारण लोक पर आम व्यवहार करूँ तेणुक घरे रही कौन कौन व्यतिक्रम है आम जाना जे आम असुविधा भोग करा गोटे आम निश्वास प्रश्वास आमर असुविधा हवा आम टे खाइला पा पीला आम धई सही लगवा तेणुक आम कौन है असुविधा भोग कर टिके पा पीले काश लगवा तेणु आम जोड़े जिनस यहीटा आम प्रोनिंग सहित आमर कहे गोटे मेजर नब जो स्टीम इनहेलेसन बांफ आम जदि गरम पानी बांफटा को आम नाक पटी भितर बारंबार बारंबार दिन को छः सात थर ना मैडम जो दर्शक बर्तन फोनलाइन जोड़ी होती किसी प्रश्न रही विजय राउत फोन करनंदपुर विजय बाबू आपको स्वागत करुच आलोचना को कहतु आप द्वंद कौन रही मन में विजय प्रश्न रखु मैडम अच्छा सहित प्रश्न रखु ऑक्सीजन अभाव कहतु आम आपको शुनी पार्छ आप प्रश्न कहतु हेलो प्रश्न कहतु आम आपको शुनी पार्छ आप प्रश्न कहतु ठीक है धई सही लगे घर उपचार कर हाँ मैडम जमी कहले कि आप घर उपचार कर पारे सहित पड़ो आज्ञा केते समय सोय पड़ो मैडम जो प्रश्न रही घरे तो निश्चित भाव उपचार करा जाय पड़ो आम जमी प्रोनिंग को आलोचना करुचे के समय पेटे की सोईवा को पड़ो जमी प्रश्न रही नाई आमर अच्छी केमती है आम 20 मिनिट रु अध घंटे आम प्रोन पोजिशन सोईवा तापर जदि आम अस्वस्थ लगला आम आम पुणी नर्माल पोजिशन को आसी पारा कि बसी पारा तापर पुणी घंटे पर आहरी 30 मिनट आम प्रोन पोजिशन सोईवा कहीं पोजिशन ही आम अक्सीजेन साचुरेसन टा बढ़ तेणुक आमको बहुत भल लगे कंफर्टेबल लगे आम गोटे पवन में गोटे खोला पड़िया बुलला आमको बोध हम तेणुक आप जापर जे आम प्रोनिंग कले आम के सुरक्षित रोचु मुनिटा जिनस आपको कहूँ जदि आपण को कोविड पॉजिटिव होई आंटीजेन टेस्ट पॉजिटिव होई आपर आरटीपीसीआर टेस्ट में देवे द्वितीय कथा जदि घरे रहा आपन को ज्वर है ज्वरपाई आमर कह पारासीटामल ज्वर है 99-100 हेले गोटे पारासीटामल खाई एपरिक दिन को तीनटा पारासीटामल आम ज्वर को देखिकी खाई तृतीय कथा है निश्वास प्रश्वास अणनिश्वास जदि आपे तेल आपण य जिनसटा प्रोनिंग पोजिशन को ने लंग लंग ब्रेथ ने लंबा निश्वास नवा आने करेंगे जमी आम एयरवेज नाक पार्टी आम खोला रहा देखते ह्रास पाए तेज प्रोनिंग करवा उचित आपत कहते आज जन बर्तमान दर्शक फोनलाइन अच्छा जाजपुर फोन कर विभूति भूषण विभूति बाबू आपको स्वागत करुच आलोचना को कहतु आप कौन प्रश्न रही मैडम नमस्कार अपन टीवी रो वॉल्यूम को टिके म्यूट कर दियंतु तापर प्रश्न रखंतु हां मैडम नमस्कार कोठी छाती के बथा रहू छी छाती बथा रहू छी निश्वास प्रश्वास नेबारे कष्ट हो छी अच्छा छाती बथा हो छी निश्वास प्रश्वास नेबारे कष्ट हो छी आज्ञा आउ किछि समस्या रहू छी कि ना ना एटा कोन करिले मैडम छाती देखिबा कि कष्ट होउछि व्यथा होउछि एवं निश्वास प्रश्वास नेबारे कष्ट होउछि से क्षेत्र रे से कोन करबे विभूति बाबू आप हां
ଆପଣ ଯଦି ଛାତି ବଥା ଆଉ ନିଶ୍ୱାସ ନେବାରେ କଷ୍ଟ ହେଲା, ଏଇଟା ଦୁଇଟା ଆମର ଭାରି ଭାଇଟାଲ ଅର୍ଗାନ ଏ ଭିତରେ ସଂଶ୍ଳିଷ୍ଟ ହେଉଛନ୍ତି ବୋଲି ଆମେ ଆଶା କରିବା। ଗୋଟେ ହେଉଛି ଆମର ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଆମର ଦୁଇଟା ଫୁସ୍ଫୁସ୍। ଯଦି ଦୁଇଟା ଯାକ ଆପଣଙ୍କୁ କଷ୍ଟ ହେଉଛି, ତାହେଲେ ଆପଣ ପ୍ରୋନିଂ କରିବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଡାକ୍ତରଖାନାକୁ ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ ମଗେଇକି ଚାଲିଯିବେ। ଡାକ୍ତର ଦେଖିଲା ପରେ ଯାହା ସେ ଡିସିସନ୍ ନେବେ ସେଇ ଅନୁସାରେ ଆମେ କାମ କରିବା। ମ୍ୟାଡମ୍, ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଉଛି ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁବୁ ତ ପ୍ରୋନିଂ ତ ସମସ୍ତେ କରିପାରିବେ, ଗୋଟେ ଲୋକମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ରହିଛି ମ୍ୟାଡମ୍, ବୁଝିବାକୁ ଚାହିଁବୁ କାହିଁକି ନା ଇଏ ଯୋଉ ପ୍ରୋନିଂର ପୋଜିସନ୍ ଦେଖିବା କି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ। ଯଦି ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ଠିକ୍ ଭାବରେ ସେ ଯୋଉ ପ୍ରକ୍ରିୟା ରହିଛି, ପଦ୍ଧତି ରହିଛି, ପ୍ରୋନିଂ କିଭଳି ଭାବରେ କରିବ, ଠିକ୍ ଭାବରେ ନ କଲେ ତ କିଛି ସମସ୍ୟା ହେବ କି? ଠିକ୍ ଭାବରେ ନ କଲେ ଆମର ଅକ୍ସିଜେନ୍ ସାଚୁରେସନ୍ଟା ବଢ଼ିବନି ନା। ଆମର ଯେଉଁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ କନ୍ସେନ୍ଟ୍ରେସନ୍ଟା ଆମେ କହୁଛୁ ଯେ 95 ଉପରକୁ ଯିବ, ଆମର 97-98 ଏମିତି ରହିବ। ଯଦି ଆମେ ଚାହିଁବା ତାହେଲେ ଆମର ଏଇଟା ବଢ଼ିବନି। ଯଦି ନ ବଢ଼ିଲା ତାହେଲେ ଆମେ ଠିକ୍ ଭାବରେ ପ୍ରୋନିଂଟା କରିପାରୁନି ନା, ଏଇଟା ହେଉଛି କଥା। ଯଦି ଆମର ଏଇ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସର ପ୍ରୋନିଂରେ ଆମର ଭଲ ହେଲା, ଆମର ଅକ୍ସିଜେନ୍ ସାଚୁରେସନ୍ 94 ଥିଲା, ଆମର ବଢ଼ିଯାଇକିରି 97 କି 96 ହେଇଗଲା, ତାହେଲେ ଆମେ ଆଶାବାଦୀ ହେବା ଯେ ପ୍ରୋନିଂଟା ଆମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି। ଆମେ ଘରେ ରହିଲେ ମଧ୍ୟ ସୁଫଳ ଅଛି। ତା ସାଙ୍ଗରେ ଯାହା କିଛି ଡାକ୍ତର ଲେଖିଥିବେ, ଆମର ସବୁ କିଟ୍ ମିଳୁଛି, ସେଇଟା ସେମାନେ ଖାଉଥିବେ। ଯଦି ଏଇଟା ସତ୍ତ୍ୱେ ଆମର ଅକ୍ସିଜେନ୍ ସାଚୁରେସନ୍ କମିଲା, ତାହେଲେ ଆମେ କେମିତି ହେଲେ ଡାକ୍ତରଖାନାକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ। କାରଣ 95-94 ତଳକୁ ଆସିବାକୁ ଆମେ ଦବା ନାହିଁ, ଆମେ ସେମିତି ପ୍ରୋନିଂ କରୁଥିବା ଡାକ୍ତରଖାନାରେ ପହଞ୍ଚିଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ଆଉ ଜଣେ ଦର୍ଶକ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନୁଗ୍ରହ ଫୋନ୍ କରିଛନ୍ତି, ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ମ୍ୟାଡମ୍ ଫୋନ୍ କରିଛନ୍ତି, ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ପାତ୍ର। ମ୍ୟାଡମ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଆଲୋଚନାକୁ, କୁହନ୍ତୁ କ'ଣ ପ୍ରଶ୍ନ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କର? ମନେ ଡର ରହିଛି ମ୍ୟାଡାମ, ସୁଗାର ରହିଛି, ବିପି ରହିଛି, କାହିଁକି ନା ଅନେକ ଲୋକଙ୍କର ସେଭଳି ସମସ୍ୟା ରହିଛି, ସେ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସେମାନେ କଣ କରିବା ଦରକାର? ଆପଣଙ୍କର ଏକରେ ବୟସଟା କେତେ, ଟୀକା ନେଇଛନ୍ତି ନାହିଁ ଏଇଟା ବି କୁହନ୍ତୁ। ପୁଷ୍ପାଞ୍ଜଳି ମ୍ୟାଡମ୍, ଆପଣ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ନେଇଛନ୍ତି କି, ଟୀକା ନେଇଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ? ମ୍ୟାଡମ୍, ଫୋନ୍ ଲାଇନ୍ଟି ବୋଧେ କଟିଯାଇଛି, କିନ୍ତୁ ଜାଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି କି କ'ଣ କରାଯାଇପାରିବ, ଘରେ କିଭଳି ଭାବରେ ତାଙ୍କ ମନେ ବୋଧେ ଏଇ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ରହିଛି କି ଘରେ କିଭଳି ଭାବରେ ଉପଚାର କରିପାରିବେ? ଶୁଣନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କର କୋମର୍ବିଡିଟି ମାନେ ଡାଇବେଟିସ୍ ରହିଛି। ଡାଇବେଟିସ୍ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଥାଏ ସେମାନଙ୍କୁ ଯଦି ଏଇଟା କୋଭିଡ଼ଟାରେ ସେମାନେ ଆକ୍ରାନ୍ତ ହୁଅନ୍ତି, ତାହେଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ରୋଗ ତାକୁ ବେଶୀ ଭାରାକ୍ରାନ୍ତ କରେଇଦିଏ। ଆମେ ଡାଇବେଟିସ୍କୁ ରେଗୁଲେଟ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଯେଉଁ ଔଷଧ ଖାଉଛନ୍ତି ସେଇଟା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରନ୍ତୁ। କୌଣସି ମିଠା ଜିନିଷ କିମ୍ବା କାର୍ବୋହାଇଡ୍ରେଟ୍, ଯେମିତି ଆମର ଭାତ ଫାତ ଏଇସବୁ ଜିନିଷ, କି ମିଠା, ସୁଗାର, କି ସୁଗାର, ଏସବୁକୁ ଆଭଏଡ୍ କରିବା ଦରକାର। ଏଇ ଯୋଉ ଖାଦ୍ୟ କଥା ଆପଣ କହିଲେ ମ୍ୟାଡମ୍, ଆଉ ଜଣେ ଦର୍ଶକ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଫୋନ୍ କଲ୍ଟି ନେଇଯିବା, ଜଗତସିଂହପୁର ଫୋନ୍ କରିଛନ୍ତି, ଜିତେନ୍ଦ୍ର ପରିଡ଼ା ଫୋନ୍ କରିଛନ୍ତି। ଜିତେନ୍ଦ୍ର ବାବୁ, ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଆଲୋଚନା, କୋଉ ପ୍ରଶ୍ନ ରଖନ୍ତୁ। ଜିତେନ୍ଦ୍ର ବାବୁ, ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଆପଣ ଦୟା କରିକି ଟିଭିର ଭଲ୍ୟୁମ୍କୁ ଟିକେ ମ୍ୟୁଟ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ କଥାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଶୁଣିପାରିବି। ପ୍ରଶ୍ନ ରଖନ୍ତୁ। ହ୍ୟାଲୋ, କୁହନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା, ପ୍ରଶ୍ନ। ଆଜ୍ଞା ମ୍ୟାଡମ୍, ନମସ୍କାର। ଆଜ୍ଞା କୁହନ୍ତୁ। ହଁ, ମୁଁ ମ୍ୟାଡମ୍ ପଚାରିବାକୁ ଚାହୁଁଥିଲି, ଯୋଉଟା ଶୋଉଛନ୍ତି ଆମେ ଯୋଉ ତଳ ପେଟେକି ଶୋଇବା, ତକିଆ ଦେଇକି ଶୋଇବା ନିହାତି ଜରୁରୀ, ଆମେ ଏମିତି ନର୍ମାଲି ଶୋଇପାରିବା କି ନାହିଁ? ସେବେ ମ୍ୟାଡମ୍, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଯେମିତି ରହିଛି, ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ଟା ମୋତେ ଶୁଭୁନି। ତକିଆ ଦେଇକି ଶୋଇପାରିବେ କି ନା ସେମିତି ଶୋଇପାରିବେ, ଯେମିତି ପ୍ରଶ୍ନ ଥିଲା ଜିତେନ୍ଦ୍ର ବାବୁଙ୍କର? ନାଇଁ, ଆପଣ ଆପଣ ଯଦି ପେଟ ମାଡ଼ିକିରି ଶୋଇବେ, ତକିଆଟା ମୁହଁରେ ମାଡ଼ିକିରି ଶୋଇବାକୁ ପଡ଼ିବ, ସେଥିପାଇଁ ନାକରେ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ଆପଣ ନେବାରେ ବ୍ୟାଘାତ ଘଟିବ। ଆପଣ ଟିକେ ଯଦି ବେକଟାକୁ ଉପରକୁ କରିବେ ତାହେଲେ ଭଲ। ତକିଆଟାରେ ଆପଣ ଭାର ଦେଇପାରନ୍ତି, ଦୁଇଟା କହୁଣିକି ତକିଆ ଦେହରେ ଭାର ଦେଇପାରିବେ, ଯେମିତି ଆପଣ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ଠିକ୍ ଭାବରେ ନେଇପାରିବେ, ହେଲେ ଯାଇକିରି ଆମର ପ୍ରୋନିଂରେ ଆମ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ ହେଇପାରିବ, ଅକ୍ସିଜେନ୍ଟା ଆମେ ନେଇପାରିବା। ତେଣୁକରି ଦୁଇଟା କହୁଣିକି ତକିଆ ଉପରେ ରଖନ୍ତୁ, ଏମିତି କହୁଣି ରଖନ୍ତୁ, ତାପରେ ମୁଣ୍ଡଟି ଅଳ୍ପ ଟେକିକିରି ଆପଣ ନିଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ନିଅନ୍ତୁ। ମ୍ୟାଡମ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆପଣଙ୍କୁ ରହିବ, କେତେବେଳେ ଦରକାର ହେବ ମେଡିକାଲ ଅକ୍ସିଜେନ୍? ମେଡିକାଲ ଅକ୍ସିଜେନ୍ଟା ଆମର ଯେତେବେଳେ 94ରୁ ତଳକୁ ଖସିବ ଆମର ଦରକାର ହେବ। ଆମେ ଜାଣିବା କେମିତି? ଗାଁ ଗହଳିରେ ଜିତେନ୍ଦ୍ର ବାବୁ ଯଦି ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ପଲ୍ସ ଅକ୍ସିମିଟର ଅଛି, ସେ ଜାଣିପାରିବେ।
किंतु जो मानकर पाखरे यही प्रकार सरंजाम ना जहाँकि अढ़े हजार तीन हजार बर्तमान पड़ा से मैंने से अपरेट करमर कि व्यवस्था ना तेणुक आम बतईद पड़ो जे जदि ज्वर है जदि आंटीजेन टेस्ट पजिट आसला जदि निश्वास प्रश्वास नवे बाधा सृष्टि होल्प बाट चलिए कि पांच छः पहाच तल उपर हो निश्वास असुविधा होती ताले से सांगे सांगे डाक्तरखाना को जीवा को पड़ो आउ जे मैडम अच्छा फोन लाइन ने जस्ट फोन करी कविता मैडम आमको फोन करी मैडम स्वागत करुच्छे आलोचना को कहतु आप मन में कौन प्रश्न रही मैम प्रणाम आज्ञा मैडम मैम एक्चुअली से हेतिला पॉजिटिव थिला मु टेस्ट करथिली माइल पॉजिटिव से मेडिसिन खाइला पर मते गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बाहरु छि कि कोन छाती जो पंजरा मधीर पेट ऊपर पेट टिके दरज रहउ छि किंतु जे लागु छि किंतु अननिश्चित लागुनी अच्छा ऑक्सीजन मीटर पे मापी थिली ऑक्सीजन भी ठीक अछि तते मैडम टिके किछि ए विषय रे दे परबे कि मते एबे आपनकर मैडम जो प्रश्न रही छि पॉजिटिव थिले किंतु एबे टिके गैस्ट्रिक हेला पर के अनुभव करू छेंती टिके पंजरा मझरे टिके पेन अनुभव करू छेंती मैडम पॉजिटिव केते दिन तळे थिले कोन चिकित्सा आइ छेंती कविता मैडम आपण सुनि परु छेंती जदी मोर प्रश्न रहिबा ताकर सब पॉजिटिव केते रहते सुबुनी बोली मु आपण पचारे को मु रहिदिली हे गेलन 7 दिन 7 दिन हबो आज्ञा मैडम 7 दिन हे पॉजिटिव भारतिले अब मैडम कविता मैडम आउ एक प्रश्न पॉजिटिव थिले आपण होई छेंती की घरे आज्ञा आज्ञा ट्रीटमेंट अछि आइसोलेशन अछि मेडिसिन भी 5 डेज रे कंप्लीट भी करि सारी जे एजिथ्रोमाइसिन प्लस डोलो सब किछ कंप्लीट कर दिछे बे मो पूरा क्योर किन से गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हमर आगरु प्रथम तो थिले ओके मैडम मैडम आंसर रखन तो निश्चित आबे को डॉक्टर को संगे रे परामर्श से करिके घरे जदी कोन तो सेवा मैडम कोन तो से जदी कोनोसी डॉक्टर पाखरे निश्चय चिकित्सित होउतिबे रहीकि घरे थिबे ताहले से तांकर ऑक्सीजन रो सैचुरेशन टा देखिया उचित से डॉक्टर काहा को पठेकि देखंतु कि ये जाकि डॉक्टर को पाखरे देखंतु जदी सैचुरेशन कमी गला 94 रहिला कि ता तळ को जीवा को बसछि ताहले से निश्चित भाबे डॉक्टर को परामर्श नैकिरि हमर जो कोविड वार्ड अछि से नियरेस्ट से माने सेठी कि जिवे जदी नाही ताहले जो स्थान रे अछि सेठी कि जिवे डॉक्टर परामर्श अनुसार आमे कोविड टेस्ट आउ थरे करिकिरि 14 दिन पर नेगेटिव नहला पर्यंत आम केवल निश्चिंत रही पार्वानी तेणुक आमको ऑक्सीजन सैचुरेशन टाक मेंटेन करवाक हम जो कि आम कौचे घरे रहीकि आम प्रोन पोजिशन जो प्रोनिंग कहे से प्रोनिंग टाकु आम कंटिन्यू करवा दरकार दिन को कमी हेल्ले 6-7 घंटा आम मिनिमम छाड़ी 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 करी प्रोनिंग करवा जमी आम कौचे पेट माड़ी शोवा शोकर आम परामर्श निहाती नबर आवश्यकता रही है सब मैडम आप देखते प्रथम लहर ऑक्सीजन सेमती किसी अभाव देखा मिली ना तो आप आम देखु कि द्वितीय लहर जो भाव में ऑक्सीजन आवश्यकता पड़ू और घरे घरे लोक मैंने पल्स मीटर रखुं तो लोक मध्य जेहे पल्स मीटर घरे ऑक्सीमीटर व्यवहार करुँच तो जानवाक चाहिए कि कमी यार व्यवहार करक्सीजेन लेवल को किभरी भाव में यह पल्स ऑक्सीमीटर मपा आम ये पल्स ऑक्सीमीटर केमती काम करें पल्स ऑक्सीमीटर गोटे छोटिया जंत्रटे भारी सुविधा यहाँ एनी बड़ी जेकोसी व्यक्ति गोटे छोट पिला आरंभ कर बुढ़ा पर्यटन से व्यवहार करेंगे हाथर मिडिल फिंगर दिए से एमती भर्ती करदे से गोटे बटन अच्छी बटनटा चिपेदे सांगे सांगे से तुम केते ऑक्सीजन प्रवाहित हो तुम रक्त से देखेब तांगे तुम पल्सटा के नाड़ीटा के चलुची नाड़ी से देखेब तेणुक आम जापर आम ऑक्सीजन लेवलटा के आमर के पल्सटा अच्छी एथर आम जापर यहाँ समस्त घरे अवेलेबल होनी जो मैंने अफोर्डेबल से मैंने यहाँ रखिक व्यवहार करें आर नियरेस्ट जो मैंने थे आवश्यक स्थल से देखिपर कि आमर जिते संख्यार लोक मानू आम होम क्वारंटाइन रखिले से समस्त यहाँ संभव हो पार्वनी आम आशा करुचु तेणुक लोक मैंने लास्ट मोमेंट जा डाक्तरखाना पहुँचती से जीवन को बचेवा कष्ट एपटी देखो ये जोर आमर संक्रमण होता भारत वर्ष गला 5 तारिख 3 तारिख दिन समग्र भारत वर्ष 24 घंटा भितर
2812 जन लोक प्राणहानि हेला तेणु करी देखंतु एई संगीन अवस्था रे आमे निजुकु केमिते बचेयके हले आवश्यकता पडुची। तो आउ जने कलर बर्तन आउछंती फोन लाइन ने भुवनेश्वर फोन करिछंती राजलक्ष्मी मैडम। मैडम आपनकु स्वागत, कोन तो आपनकर कोन प्रश्न रहिछे? आगे मु मोर एटा कोविड पॉजिटिव अछि, मोर आज के 20 दिन हे गेला, 20 दिन हे गेला मु होम आइसोलेशन रे अछि। स्पॉट हॉस्पिटल रे डॉक्टर मते ट्रीटमेंट करचंती। मैडम गोटे प्रश्न, मो मेडिसिन सब क्लियर हे गेला, आउ पुनी सेकंड टेस्ट केबे करबे? सेबे मैडम सेकेंड टेस्ट आप 14 दिन पर करवा कथा। जदि आपणकर सब सिम्टम गुड़ाक कमीगलानी आपड़ सुस्थ अनुभव करते वर्तमान आपड़ कोविड टेस्ट आरटीपीसीआर टा करदे। जदि नेगेटिव आपड़ मन मने फ्री होकर घरे आसिक जहाँ जहाँ आनुषंगिक व्यवस्था चिकित्सा आउ जहाँ जहाँ आप न्यूट्रिशन एगुड़ाक आपणे आउ निश्वास प्रश्वास आप सतर्क सब रे कारण कोविड बर्तमान जो द्वितीय लहर आमर दुईटा फुसफुस को से संक्रमित करुच्ची फुसफुसर किसी अंश डैमेज करदे तेणुक यहाँ आमर एक्सरे जना पड़ जाए डिजिटल एक्सरे जदि डैमेज कर लंच र एक्सरसाइज करने पड़ो आउ डाक्तर किसी परामर्श नहीं पल्मोनोलॉजिस्ट टेकअप करने पड़ो यहाँ दुई तीन मस भर आस्ते आस्ते क्लीयर हो। मैडम जो पल्स ऑक्सीमीटर कथा आलोचना करूथले तो लोक मानक भितरे आउ किछि लोक भितरे द्वंद रहिछि कि पल्स ऑक्सीमीटर रे कोविड टेस्ट होइ परिबो कि एवं ए जो पल्स ऑक्सीमीटर ये कोविड 19 को केमती सुरक्षित रखिबो मैडम आउ दिनु केथे तर चेक करि हेबो? आपण जते थोर इच्छा करिबे चेक करि परिबे, किछि असुविधा नै कि यार किछि साइड इफेक्ट नै। एटा गोटे आमर केते पल्स अछि आंगुटरे भने भर्ती कर देले से ता भितरे तार पल्स रिदिम सांगे अक्सीजेन टाइम से देखी नब आउ कौन यटार किसी असुविधा ना। आपत जिते थर फिल करेंगे मत असुविधा हो मिनिमम दिन को चार थर करूँ जो मैंने आरटीपीसीआर पॉजिटिव रोचान कोविड पॉजिटिव पर आंटीजेन पॉजिटिव पर अन्य पारामीटर अधिक रोचे से मैंने दुई दुई घंटे कि चार चार घंटे से मैंने कितु डाक्तखाना से भर्ती होते हैं डाक्तखाना जो मैंने थे से यहाँ करेंगे किसी असुविधा ना किंतु मिनिमम 4 टाइम्स करिवे सकाळ 6 दिन 12 संध्या 6 राति 12। मैडम आपनको शेष प्रश्न तो जेहेतु वर्तमान देखिबा कि ऑक्सीजन को नै कि सारा देश रे जेबले भाबरे हाहाकार स्थिति देखिबा मिलि छि समस्त तो घरे देखिबा कि जो ऑक्सीमीटर रखु छथि ता द्वारा निजर ऑक्सीजन लेवल को जानि पारु छथि तमे जेंति प्रोनिंग शेषरे कोन कहि परिबे केते ये प्राण रक्षाकारी प्रोनिंग एवं समस्त निश्चित भाबरे केते करिवार आवश्यकता रहि छि? ना यहाँ गोटे बाग बता आम घर भाव में यहाँ करूँ यहाँ आमर संपूर्ण भाव में अक्सीजेन आमको प्रोभाइड कर इंटेन्स अक्सीजेन रीड अच्छे से मैंने अक्सीजेन सिलिंडर पाखे रखा पड़ो आमर बर्तमान अक्सीजेन सिलिंडर आभेलेबुल है बड़ सिलिंडर गुड़ाक 40 लिटर अक्सीजेन रोचे सान सिलिंडर 10 लिटर लेखा रोचे तेणुक से मैंने जो सिलिंडर आवश्यकता अनुसार आणिक इंटरमिटेड अक्सीजेन घरे नी साइपारे आश्वास प्रश्वास ठिक भाव में रेगुलेट कर देखुए जोगुड़ा पिक्चर बाहर दिल्ली में रास्ता कटे आसिक समस्त अक्सीजेन टिकेट नहीं सुस्थ फिल कले पुणी पलाऊँच महाराष्ट्र कथा कहतु दिल्ली केवभली अवस्था सृष्टि मामला जाकि कोर्टे पहुंचला राज्य राज्य भितर आप देखते अक्सीजेन को लेकिन गोटे लड़ई चलना तो वर्तमान परिस्थिति में गोटे प्रश्न उठू के दुर्मूल्य अक्सीजेन और आग को जदि स्थित बिगिड़े अम्लजान समस्या ये गोटे आशंका रही कि अम्लजान आशंका रोचे कहीं आमर डाक्तखाना मानक जी अक्सीजेन दरकार होता आगु एत जोर रे कोविड जिते चतुर्गुण अक्सीजेन कि 10 गुण अक्सीजेन व्यवहार है तेणुक आमर अक्सीजेन सर्टेज है। द्वितीय कारण हूँ जो मैंने बड़ बड़ डाक्तखाना सब अच्छा से निजस्व अक्सीजेन प्लांट रखि नामती दिल्ली कथा कहले पारास हस्पिटाल है कि आमर फर्टिस है कि आउ जहाँ जहाँ है सब हस्पिटाल रही तेल से निजस्व ना भुवनेश्वर में देखू आमर आमरी हेला हस्पिटाल है कि आउ कत हस्पिटाल अच्छी जो मानकर निजस्व ऑक्सीजन प्लांट ना से
ऑक्सीजन प्लांट रु आनी के कहि परबा प्रति हमर देखबे कि अम्लजन परिमाण 95% रु हास पाउछ प्रोनिंग निहाति करबा दरकार एवं जो माने होम आइसोलेशन रे रहउछंती अनेक आक्रांत पे घरे रही ट्रीटमेंट होउछंती ऑक्सीजन संजोग रे मध्ये रहउछंती से माने मध्ये मिनिमम देखबा कि 6 घंटा 6 रु 10 घंटा पर्यंत करि परिबे एवं घरे रहबा समय रे निश्चित भाव रे आपण जदि समस्या रे सामना करउछंती घरे आपण पल्स ऑक्सीमीटर रखि परिबे निजर ऑक्सीजन लेवल मध्ये जानि परिबे तो ए सब समाधान निश्चित भाव रे हम आपनको कहिलु मैडम मध्ये गुरुत्वपूर्ण कथा कहिले किभली भाव में आप देशी उपचार करिपारिबे एवं ये कोरोना रो कोठना कोठी विजय लाभ करिपारिबे धन्यवाद सभा मैडम आपको बहुत बहुत धन्यवाद आलोचन एत समय अंशग्रहण कले अनेक गुरुत्वपूर्ण कथा कहले और दर्शक मान को बहुत बहुत धन्यवाद जो डाउट रही थो प्रश्न रही थोड़ा आम आशा करूँ से मानक डाउट निश्चित भाव में दूर होती समय शेष होलोचना को ही रखा नमस्कार।